तो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे क्यूब को रीबिल्ड कर सकते हैं। अगर आपका क्यूब गलती से आपसे टूट गया है तो आप उसको रीबिल्ड कैसे करते हैं, चलिए हम इन पीसेस को निकाल लेते हैं। आपको कुछ ऐसे रोटेट करना है, फिर आपको इस तरह से पकड़ना है, फिर ऐसे करना है। आपके सामने कुछ ऐसे पीस हो जाएंगे। अगर टूट जाता है तो आप इसको ऐसे जोड़ भी सकते हैं, लेकिन वैसे तो आपका टूटेगा नहीं। लेकिन आपको ऐसे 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 सारे पीसेस को आपको निकाल लेना है। फिर आपके पास कुछ इस टाइप के हो जाएंगे। फिर आपको अलग कर लेना है। इसको जैसे कि आपको साइड में रख लेना है। फिर आपको इन पीसेस को देख सकते हैं आप, इन पीसेस को अलग कर लीजिएगा। जैसे कि इस टाइप के आपके पास 8 पीसेस होंगे। 1 2 8 पीसेस आप गिन सकते हैं। और इस टाइप के आपके पास 12 पीसेस होंगे। फिर आपको ब्लू साइड लेना है। फिर आपको इस टाइप से लेना है। आपको ब्लू अलग कर लेना है, जैसे कि आप इसको अलग कर सकते हैं। फिर आपको इस टाइप से लेना है। फिर आपको ऐसे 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 फिर आपको फिर आपको ग्रीन वाइट पीसेस लेने हैं। फिर ऐसे फिर आपको येलो और ग्रीन लेना है। फिर आपको कुछ ऐसे दिखेगा। आपके सेकंड लेयर आपकी कंप्लीट हो जाएगी। फिर आपको ऐसे पकड़ना है रेड की तरफ। फिर आपको रेड निकालना है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं। मैं इसको यहाँ पर लगाऊंगा। ये देखिए हमारा लग चुका है। ये देख सकते हैं हमारी फर्स्ट लेयर भी कंप्लीट होने वाली है। फिर आपको थोड़ा सा थर्ड लेयर पे आना है। आपको थर्ड लेयर पे आने के बाद आपको यहाँ पर आपको ऑरेंज और वाइट को मिक्स करना है, जोड़ना है। देख सकते हैं आप, कुछ ऐसे लगेगा आपका प्लस प्लस, कुछ ऐसे टाइप। फिर आपको इस टाइप में ब्लू आपको साइड में कर लेने हैं। फिर आपको देखना है ब्लू वाइट और रेड। देख सकते हैं ये ब्लू वाइट और रेड है, देख सकते हैं। इसको आपको ऐसे पकड़ना है और ऐसे लगाना है। फिर आपको ब्लू ऑरेंज और वाइट, ये देख सकते हैं आप। फिर आपको ऐसे पकड़ना है, ऐसे लगा देना। यह आसानी से आपसे लग जाएगा। फिर आपको पलट लेना है। फिर आपको ये देख सकते हैं, ये नहीं,
ये देख सकते हैं ऑरेंज, ब्लू व येलो। ये देखिए आप इसको ऐसे लगाना है, फिर आपको इसको लेना है और देख सकते हैं यहाँ पर लगेगा। ये देखिए ये यहाँ पर लगेगा। नहीं नहीं गलत हो गया, अब ये वाला यहाँ पर लगेगा। ये देखिए लग चुका है। अब देख सकते हैं हमारा क्यूब कंप्लीट होने वाला है, बस 3 लेयर्स और बची हैं। ये देखिए ये देख सकते हैं हमारा क्यूब कंप्लीट हो गया। चारों तरफ से देख लीजिए आप, ये देखिए देख सकते हैं आप चारों तरफ से घूम रहा है। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।